أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک بلندر صلوات پڑھیں. اللهم صل على محمد. قرآن حکیم کے سورہ مبارک بقرہ کی ایک آیت کا ایک فقرہ مسلسل آپ حضرات کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، جس میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ کہہ دیجئے اے نبی، کہہ دیجئے کہ اللہ ہی کے لیے ہے مشرق اور مغرب. قل للہ المشرق والمغرب یهدی من یشاء الی صراط مستقیم. اللہ جسے چاہتا ہے صراط مستقیم کی طرف ہدایت فرماتا ہے. اس فقرے میں یشاء کا کلمہ فکری اعتبار سے اس وقت ہماری توجہ کا مرکز ہے، اور عنوان گفتگو ہے مشیت اور حسین. مجھے احساس ہے کہ تیزی کے ساتھ ایام عزا گزر گئے، اور جتنے مطالب میرے ذہن میں تھے حتیٰ کہ رؤوس اقلام تک، یعنی صرف سرنامے بھی میں گزارش نہیں کر سکا. فہرست وار کہ اس عنوان کے تحت کتنے مسائل قابل توجہ ہیں جو ہماری فکری اور عملی زندگی میں روشنیاں بکھیر سکتے ہیں اور بکھیرتے ہیں. مشیت اور حسین بہت بڑا عنوان ہے، بہت وسیع، بہت عظیم و شان اور بہت عمیق، اور اس موضوع کا ایک عشر عشیر بھی احاطہ نہ کیا جا سکا. لیکن بہرحال کم سے کم یہ ہے کہ عنوان آپ کے ذہنوں میں قائم ہو گیا. کل گفتگو اس مرحلے تک پہنچ گئی تھی کہ مشیت حق متعلق ہوئی اس امر کے، مشیت حق مقتضی ہوئی کہ نبوت مصطفیٰ سے شروع ہو، مصطفیٰ ہی پہ ختم ہو. اب خود یہ موضوع ایسا ہے کہ اس پر اگر 10 دن کیا 30 دن گفتگو کی جائے تو کم ہے، 1 سال گفتگو کی جائے تو کم ہے.
مشیت حق مقتضی ہوئی کہ امر نبوت محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شروع ہو اور انہی پر ختم ہو، اور جو حضرات منطق قرآنی، منطق عرفانی اور حقیقت وجدانی سے متعارف ہیں، وہ جانتے ہیں کہ جس طریقے سے مشیت حق مقتضی ہوئی کہ نبوت مصطفیٰ سے شروع ہو، مصطفیٰ ہی پہ ختم ہو، بالکل اسی طرح مشیت مقتضی ہوئی کہ ولایت مرتضیٰ سے شروع ہو، مرتضیٰ ہی پہ ختم ہو۔ اب یہ ایک دوسرا عنوان ہے جس پر مہینوں یا برسوں گفتگو کرتے رہیے، حقائق کی روشنی میں، دلائل کی روشنی میں، قرآن و حدیث نبوی کی روشنی میں، تو گفتگو پھیلتی چلی جائے گی، اور جیسے جیسے گفتگو پھیلتی چلی جائے گی روشنی پھیلتی چلی جائے گی۔ اسی ضمن میں مشیت کی قسمیں ہیں، مشیت کے مراتب ہیں۔ اسی ضمن میں یہ عرض کیا کہ حق سبحانہ و تعالیٰ کی مشیت جب متعلق ہوتی ہے کسی کے اور وہ اس کو ملک و اقتدار بخشتا ہے، تو یہ اقتدار کوئی معمولی اقتدار نہیں ہوتا، اپنی کوششوں سے، سیاسی کوششوں سے یا سیاسی بازی گری سے یا جنگ و جدل سے کام لے کر، ظلم و ستم سے کام لے کر، قہر و غلبے سے کام لے کر اقتدار تک پہنچنے والے اور ہوتے ہیں، اور مشیت حق سے جن کو اقتدار ملتا ہے وہ صاحبان ولایت کچھ اور ہوتے ہیں۔ صاحبان ولایت میں پہلی اور آخری شرط یہ ہے کہ وہ کسی سے قریب ہوں یا نہ ہوں، حق سے ہمیشہ قریب رہتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالی۔ اصل راز و رمز ولایت یہ ہے، جوہر ولایت قربت حق ہے۔ سیاسی اقتدار کے لیے کوششیں کرنے والے کس سے قریب ہوتے ہیں، کس کے قریب ہوتے ہیں، کیا ہوتا ہے ان کے پاس سرمایہ، ان کی فکر کیا ہوتی ہے، ان کے جذبات کیا ہوتے ہیں، مطالعہ کرتے چلے جائیے، قابیل سے لے کر آج تک آپ دیکھ لیں گے کہ جنہیں اقتدار کی ہوس ہوتی ہے وہ کیا کیا حرکت مذبوحی نہیں کرتے، کیا کچھ نہیں کرتے، وہ کتنے دور ہوتے ہیں وہ حق سے اور حقیقت سے، اللہ کا تو تصور ہی نہیں ہوتا جنہیں ہوس اقتدار ہوتی ہے۔ لیکن جو حق سے قریب ہوتے ہیں انہیں ہوس اقتدار نہیں ہوتی، وہ تو اقتدار کو ٹھوکریں مارتے ہیں لیکن قوتیں انہی کے قدموں میں لوٹتی ہیں۔ یہ فرق ہے۔ مشیت جس سے متعلق ہوتی ہے، اس کائنات میں اس کے اقتدار کا عالم کچھ اور ہوتا ہے۔ یہیں سے اب ظاہر ہے کہ مفاہیم پھیلتے چلے جاتے ہیں، اور مفاہیم کو چھوٹی چھوٹی عبارتوں میں سمیٹ کر گزارش کرنے کے لیے علماء، فقہاء، متکلمین، ادبا اصطلاح سازیاں کرتے ہیں، ترکیبیں تراشتے ہیں، الفاظ
और टर्मिनोलॉजीज क्वाइन करते हैं। तो ला मुशाहता फिल इस्तिलाह, इस्तिलाह में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, कोई कुछ भी टर्मिनोलॉजी इख्तियार करना चाहे, लफ्जी बहसें ना करें, जौहरी बहस करें। अल्लाह सुबहानहु व तआला की मशीयत जिससे मुतालिक हो और वो जिसको इख्तदार दे, तो इख्तदार देगा ना या नहीं देगा? उसके दिए हुए इख्तदार ही का नाम विलायत तकवीनिया है। और जिनके पास ये विलायत होती है, खुद वो विलायत हक ही में होते हैं, शरी के बारी नहीं होते, किसी भी एतबार से शरी के बारी नहीं होते। अगर इस तरह आप सोचेंगे तो ना आपका तौहीद का तसव्वुर कामिल हो सकेगा और सही हो सकेगा, ना विलायत का तसव्वुर सही हो सकेगा। एक सलावात पढ़ दीजिए मुहम्मद वाले। वही सादा सी बात है जो मैंने इससे पहले किसी तकरीर में अर्ज़ की थी कि अल्लाह सुबहानहु व तआला जिसे भेजता है अपना नुमाइंदा बनाकर, और उसके नुमाइंदों के भी मरातिब हैं, जिसे साहिब इख्तदार और साहिब विलायत बना के भेजता है, तो कुछ अता करके भेजता है ना, या दस्त खाली सिर्फ अल्फाज देकर भेजता है, या कुछ कुव्वत भी अता करके भेजता है, कुछ हक़ तसरुफ़ भी अता करके भेजता है। ये अल्लाह की तरफ से आने वाला कुछ कर सकता है या नहीं कर सकता? तमाम अंबिया की जिंदगियों में जो कुछ मुअज्जज़ात हैं, ये मुअज्जज़ात अलामती तौर पर जाहिर हुए हैं, सिर्फ इस अलामत को जाहिर करने के लिए कि ये अगर कुछ करना चाहे तो क्या कुछ कर सकता है। अब बहस यहाँ पर की जाती है कि नहीं, ये कुछ नहीं करते, वो हक ही करता है, बेशक हक सुबहानहु व तआला करता है, ये जो कुछ करते हैं उसके इज़्ज़न से करते हैं, बेशक उसके इज़्ज़न से करते हैं। मगर अज़ीज़ गिरामी याद रखें कि जब कोई वलीउल्लाह अपनी ज़बान से बिस्मिल्लाह कहकर कोई अमर अंजाम देना चाहता है, तो इसकी बिस्मिल्लाह में वही कुव्वत होती है जो अल्लाह के हर्फ कुन में कुव्वत होती है। एक वलीउल्लाह का बिस्मिल्लाह कुन फयकूनी कुव्वत रखता है। एक वली बरहक का बिस्मिल्लाह कुन फयकूनी कुव्वत रखता है। इज़्न अल्लाह सुबहानहु व तआला का इज़्न मासूमीन के हर्फ दुआ में पोशीदा है। या ये दुआ नहीं करते और या दुआ करते हैं तो समझो कि इन्हें इज्न हासिल है, इनका हाथ उठ गया दुआ के लिए, बस फिर वो अम्र हो कर रहेगा। इसलिए अहले दुनिया ये कोशिश करें कि इनका हाथ दुआ के लिए उठे तो इनके हक में दुआए खैर के लिए उठे, कहीं खुदा न खास्ता बद दुआ के लिए ना उठे। वैसे उमूमन जिसे कहते हैं आम इस्तिलाह में कहूँ कि 99.999% अल्लाह की तरफ से आने वाले हमेशा दुआ करते हैं, दुश्मनों के लिए भी दुआ करते हैं, दुश्मनों के लिए भी दुआ करते हैं। लेकिन कभी अगर कोई एक मौका मिल जाए कहीं पर, आपको हैं ऐसी मिसाल के तौर पर, इबरत के लिए, नसीहत के लिए, मौइज़त के लिए, तंबीह के लिए, इनज़ार के लिए, तज़कीर और तनज़ीर के लिए, ऐसे मौके हैं तारीख़ में कि जहाँ किसी मासूम ने बद्दुआ की है और वह बद्दुआ भी फौरन कबूल हुई है। तो ये दुआ और बद्दुआ जो है, मासूम की या हुज्जत खुदा की या नबी मुरसल की या वली बरहक़ की, ये खुद इज़्न इलाही की हामिल होती है। ये हम और आप हैं कि हमारी दुआ से इज़्न इलाही से बहुत फासला होता है। वो अल्लाह की तरफ से आने वाले बंदे हैं कि उनकी दुआ और इज़्न इलाही तौअम है, तौअम है।
ये सब, ये एक एक जुमले, ये सब काबिल बहस हैं। ज़ाहिर है कि आप हजरात की ज़हानतों पर भरोसा करके गुफ्तगु आगे बढ़ाता चला जा रहा हूँ। एक सलावात पढ़ें मुहम्मद वाले। ये सब रुऊस मतालिब हैं, ये सब अनामीन हैं। इन तमाम अनामीन के तहत कोटेशंस की ज़रूरत है, रेफरेंसेस की ज़रूरत है, आयात रिवायात अहादीस मौजूद हैं। मैं तुझे फहरिस्वार अर्ज़ कर रहा हूँ इस वक्त। मशीयत इलाही जिससे मुतालिक हो जाए, और मशीयत इलाही के तकाज़े के तहत हक़ सुबहानहु व तआला जिसे इख्तदार अता फ़रमाए, उसकी सबसे बड़ी मिसाल तारीख़ आलम आदम में ख़ुद ज़ात गिरामी मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम है। आपकी नबूवत, आपकी रिसालत, आपकी कायम की हुई रियासत, ये जो रियासत मदीना का तसव्वुर है हमारे और आपके जहनों में, ये जो हुकूमत सरकार रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कायम हुई थी मदीने में, देखिए आप हजरात की सलावा से मैं राज़ी नहीं हूँ, अल्लाह करे फरिश्ते राज़ी हो जाएं। ये कोरोना का मास्क जो चेहरे पर लगा हुआ है, इससे सलावात थोड़ी दबनी चाहिए। खुदा की कसम, कुरान की कसम, आपकी ज़बान से निकलने वाले ये दुरूद के कलिमात, इससे बलाएं दूर होती हैं। दिल से अगर ये आवाज़ उठे पूरे यकीन के साथ, जज़ाकुमुल्लाह। तो मैं गुजारिश कर रहा था कि एक जुमला अर्ज़ कर रहा हूँ, काश ये जुमला जहनों तक पहुँच जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रियासत मदीना थी नहीं, आज भी है। बस सोचते रहें, थी नहीं आज भी है, क़यामत तक रहने वाली है ये नबूवत। वो दाऊद और सुलेमान की हुकूमतें थीं जो ख़त्म हो गईं, ये मुस्तफ़ा की हुकूमत है, लेकिन ये हुकूमत वो हुकूमत है, ये विलायत वो विलायत है कि जो इंसान, जो इंसान मोमिन, जो मुस्लिम कामिल अपने इख्तियार से इस हुकूमत में जीना चाहे, उसे उस विलायत मुस्तफ़ा और उस हुकूमत मुहम्मदी के फैजान नसीब रहते हैं। इस पूरी कायनात में विलायत मुस्तफ़ा नाफिज है, विलायत मुस्तफ़ा थी नहीं है। इसी विलायत मुस्तफ़ा का एक नाम आप रियासत मदीना कह लें, विलायत मुस्तफ़ा कह लें, विलायत मुर्तज़ा कह लें, या दौलत, हाँ ये तरकीब पहली बार गालिबन आपकी समातों तक पहुंच रही होगी। खुद यजीद के मुकाबले में आका हुसैन जो क़याम फरमा के तशरीफ़ लाए थे करबला, तो आपने कोई हुकूमत बनाई या नहीं बनाई यजीद के मुकाबले में? क्या ख्याल है आपका, यजीद जीता या हारा? यजीद जीता या हारा? अगर यजीद हारा, इसके मानी हुकूमत हुसैन कायम हो गई। अब ये अपना अपना नसीब है, अपनी अपनी किस्मत है, कौन हुसैन की हुकूमत में जीता है, कौन यजीद का तुफैली बन के हलाक होता है। सोचने का मकाम है। एक सलावात पढ़ दीजिए मुहम्मद वाले मुहम्मद। बहुत बड़ा सोचने का मकाम है ये, और फरमा रहे हैं आप,
हाँ, आम ज़हनों तक ये बात ज़रा मुश्किल हो जाएगी। सोचते रहिएगा, सोचते रहिएगा, और मजालिसे हुसैन में शिरकत करते रहिएगा। मजालिसे हुसैन में शिरकत कीजिएगा तो ये दकीक, मुश्किल, मुअव्वल, दुश्वार मसाइल हल होते रहेंगे। इन मजलिसों से दूर रहेंगे तो बहुत से मफाहीम कुरानी भी रोशन नहीं हो पाएंगे। दो जुमले और अर्ज़ कर दूँ इस वक्त। कल मैंने अर्ज़ किया था कि मकाम ख़त्म नबूवत मुनहसिर है ज़ात गिरामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम में। और हर एतबार से मुनहसिर है, हर एतबार से। बस एक फ़िक्रा कल अर्ज़ किया था, एक फ़िक्रा आज अर्ज़ करूँगा और गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊँगा। कल अर्ज़ किया था आम नुक्ते नज़र से, वो मेरा नुक्ते नज़र नहीं, आम नुक्ते नज़र से। सब कहते हैं अम्बिया सिर्फ तीन असलें लेकर आए उसूल दीन के एतबार से, तौहीद, नबूवत, आखिरत। और मैंने आपके सामने गुजारिश की कि हुजूर भी तो यही तीन असलें लेकर आए, मकाम ख़त्म नबूवत पर फायज हुए, तो आपके नुक्ते नज़र से तो यही तीन असलें थीं उसूल दीन में, तौहीद, नबूवत, आखिरत। तो फिर उन पर ख़त्म नबूवत क्यों नहीं हो गई इनसे पहले किसी नबी पर, इन पर क्यों ख़त्म नबूवत हुई? तो जवाबात तो देने पड़ेंगे। उसमें एक जवाब यही है कि आप या तो उसूल में किसी चीज़ का इजाफा करें, कि नहीं, आदम से लेकर ईसा तक उसूल दीन तीन थे, नबूवत, तौहीद, नबूवत और आखिरत। मुस्तफ़ा ने जो पेश किया तो तौहीद के बाद अदल भी है, नबूवत के बाद इमामत भी है और आखिरत है। ये इमामत इसलिए है ताकि पैगाम नबूवत को कयामत तक के लिए इस तरह महफूज रखा जाए कि फिर ये मस्ख न कर सके कोई, इस पैगाम में तहरीफ ना हो सके, कुरान में तहरीफ ना हो सके, मतन दीन में तहरीफ ना हो सके, मतन दीन में तहरीफ ना हो सके। और खुदा का शुक्र है कि सरकार रिसालत में आप खत्मी मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जो दीन लेकर आए थे, वो दीन असल मतन, वो आज तक महफूज है और क़यामत तक महफूज रहने वाला है ये मतन। मुसलमानों के तफरक़े हो गए मगर वो मतन महफूज है। उसूल ता फुरू, उसूल से लेकर फुरू तक, इसकी मिसालें पहले भी दे चुका हूँ, फिर रस्मी तौर पर हो सकता है कोई शख्स ऐसा हो जो पहली बार मेरी गुफ्तगू सुन रहा हो, तो मिसाल अर्ज़ कर दूँ, बिल्कुल आम सतह की मिसाल। तफरक़े तो हैं मुसलमानों में, मशहूर ये है कि 72 फ़िरक़े हैं। मैं तो समझता हूँ इतने फ़िरक़े हैं कि गिन नहीं सकते आप। कभी कभी तो महसूस होता है कि जितने फ़र्द उतने फ़िरक़े, हर फ़र्द माशाल्लाह एक फ़िरक़ा बना हुआ है, हर फ़र्द। लेकिन इसके बावजूद मतन दीन की तरफ आएँ, असल दीन, मतन दीन, जौहर दीन उसूल की मंजिल में है तौहीद, और नबुव्वत मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। और पूरी दुनिया में, पूरी कायनात में जो भी, एक जुमला अर्ज कर रहा हूं, जो भी इस दुनिया में एक खालिक का यकीन रखता है, अकीदा रखता है खालिक का, माबूद का, अल्लाह का अकीदा रखता है, यकीन फरमाइए वो आदिल खुदा का यकीन रखता है, नऊज़ु बिल्लाह ज़ालिम खुदा का यकीन नहीं रखता। तो आदिल भी तकरीबन हर जहन में रासिख है, कोई भी शख्स हो मशरक से मगरब तक। और ये तो मैं चैलेंज करता हूँ कि मुसलमान ही गैर मुस्लिमों तक चले जाइए, जो भी बिलीवर है
और खुदा में, क्रिएटर में, गॉड में, अल्लाह में, एक खालिक में यकीन रखता है, वो उसे खालिक आदिल समझता है, खालिक जालिम नहीं समझता। तो मुतकल्लिमीन की दलीलों की जरूरत नहीं है कि खुदा आदिल है या नहीं है, जहमत ना उठाएं, हमारी फितरत गवाही देती है कि वो है और आदिल है। हमारी फितरत गवाही देती है, इंसान की फितरत गवाही देती है कि वो है और आदिल है। नबुव्वत मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस पर भी तमाम मुसलमान मुत्तहिद हैं। और ये भी अर्ज करूं कि इल्म कलाम की इस्तिलाहों और बहसों में मसले इमामत को जितना भी पेचीदा बनाया गया हो, लेकिन पूरी मिल्लत का कोई एक फर्द भी जरूरत इमामत का मुनकिर नहीं हो सकता। इजमालन जरूरत इमामत का मुनकिर कोई नहीं हो सकता। अब ये अपना अपना जौक है, इमाम आदिल चाहिए या इमाम जालिम, ये अपनी अपनी तबीयत पर है। आप इमाम मासूम को पसंद करते हैं या इमाम गैर मासूम को। अल्लाह ने वादा इब्राहिम से यही किया है कि हम इमामत अपनी तरफ से उसी को देंगे जो जालिम नहीं होगा। जो जालिम नहीं होगा का तर्जमा यही है कि अल्लाह उसी को अपनी तरफ से इमामत देगा जो बाकिरदार होगा, बुलंद किरदार होगा, मासूम होगा, खताकार नहीं होगा। एक सलावात पढ़ दें मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और सलावात पढ़ दें मोहम्मद। तो वाज़े है ये बात, जो भी खुदाए वाहिद का कायल है वो खुदाए आदिल का कायल है। नऊज़ु बिल्लाह, नऊज़ु बिल्लाह, नऊज़ु बिल्लाह, हज़ार बार नऊज़ु बिल्लाह, खाकम बदन, कोई खुदाए ज़ालिम और जाबिर का कायल नहीं है। और जो भी नबुव्वत का कायल है वो ज़रूरत इमामत का भी कायल है। उसके बाद बहसें हैं कि कौन किसको इमाम तस्लीम करता है और कौन कैसे हाथ पर बैत करता है। आलूदा हाथ पर बैत करना पसंद है किसी को तो कोई कर ले, हम तो उस पाक व पाकीज़ा ताहिर व मुतहर मासूम हाथ पर बैत करते हैं जिसे अल्लाह अपना हाथ कह सके, जिसे अल्लाह कहे यदुल्लाह फौका अयदीहिम, ये तुम जिस हाथ पर बैत कर रहे हो ये अल्लाह का हाथ है, किसी और का हाथ नहीं है। आखिरत पर सबका यकीन है। तो ये इजमालन, इजमालन तफसील में जाइएगा, बहसें हैं इजमालन। अब मेरा उसलूब यही है कि भाई जो चीज़ें मुत्तफिक हैं और जिस पर मुत्तफक हैं, आप मुत्तफिक हैं और जो चीज़ें मुत्तफक अलैह हैं कम से कम उस पर तो इत्तेहाद कीजिए, मुत्तहिद रहिए। क्यों बिला सबब तफरीक़े में पढ़ के हलाकत इख्तियार करना चाहते हैं। उसूल से फुरू में आ जाइए और दीन इस्लाम में देखिए कि पूरी दुनिया में फैले हुए जो मुसलमान हैं इनमें कोई मसलक, कोई फ़िरका ऐसा है जिसमें 24 घंटे में 6 वक्त की नमाज़ें वाजिब हों? सुराग है किसी का? आप जानते हैं कोई इत्तला है ऐसी? नहीं, मेरा ख़्याल है सब 5 वक्त के कायल हैं। कोई 6 वक्त का कायल नहीं, कोई 4 वक्त का कायल नहीं। और इसी तरह से रकातों की तादाद भी इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं। सुबह की 2 रकत फ़र्ज़ तो तमाम मसालिक में यही है, जोहर की 4 रकत तो तमाम मसलकों में यही है, व असर की 4 रकत तमाम मसलकों में यही है, मगरिब की 3 रकत तमाम मसलकों में यही है, ईशा की 4 रकत तमाम मसलकों में यही है, कोई इख्तिलाफ नहीं। अगर किसी में कोई मसलक ऐसा है जो सजदे से नमाज शुरू करता हो, तकबीर पे ख़त्म करता हो,
ऐसा है कोई मसलक, तहकीक कर लीजिएगा। तरतीब नमाज भी वही है, तकबीरतुल इहराम से शुरू होती है और उसके बाद सूरह अलहम्द पढ़ते हैं, फिर कुरान मजीद का कोई एक छोटा सा सूरह या कोई एक रुकू कुरान पाक की आयतें पढ़ते हैं, फिर तकबीर कहते हैं, रुकू में जाते हैं, रुकू में वही सुबहान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दे कहते हैं, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं। फिर रुकू से सर उठाते हैं, फिर सजदे में जाते हैं और कहते हैं सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दे, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं। फिर सजदे से सर उठाते हैं, बैठते हैं, फिर सजदे में जाते हैं और वही जिक्र दोहराते हैं, फिर खड़े होते हैं। तो मालूम हुआ कि मतन नमाज में और मतन दीन में तमाम आलम इस्लाम में कोई इख्तिलाफ नहीं है। मैं इससे पहले कहीं कह चुका हूं कि मैं फर्ज कीजिए कि मसलन सूरह हम्द ही तो पढ़ रहा है पढ़ने वाला, अब वो हाथ उसके खुले हुए हैं या हाथ इस तरह सीने पर बंधे हुए हैं ये एक अलग चीज है, लेकिन पढ़ क्या रहा है सूरह हम्द, पढ़ क्या रहा है कुरान, पढ़ किस नियत से रहा है कुर्बतन लिल्लाह, पढ़ किस नियत से रहा है कि यही उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम से पहुंचा है। तो अब ये याद रखिए कि अगर एक दूसरे का एहतराम, इज्जत का, नफ्स का, खून का, माल का एहतराम पेशे नज़र हो तो इतना हवाला काफ़ी है कि ये जो पढ़ रहा है नमाज, हाथ खोल कर पढ़ रहा हो या हाथ बंद कर के बांध के पढ़ रहा हो, है ये दीन मुस्तफ़ा पर, है ये दीन खुदा पर, है ये मेरे खुदा का कलमा पढ़ने वाला। अगर ये शुऊर और खुदा और रसूल के हवाले से भी एक दूसरे का एहतराम ना करेंगे हम, तो फिर किस हवाले से एहतराम करेंगे। वाज़े है? तो पूरे आलम इस्लामी में मैंने अर्ज किया जितने भी तफरीके हो गए हों, लेकिन मतन दीन महफूज है। नमाज के बाद रोजे पे आ जाइए, सब के सब रोजा रमजान ही में रखते हैं ना, माह मुबारक है रमजान में सब रोजा रखते हैं। कोई ऐसा है जो कहता हो कि हम रमजान में रोजा नहीं रखते, मुहर्रम में रोजे रखते हैं या शव्वाल में रखते हैं या किसी और महीने में रखते हैं? नहीं, हज सब के सब वही ज़िलहिज्जा में हज करते हैं और वहीं जाते हैं खाने काबा। मुसलमानों का कोई मसलक हज ज़िलहिज्जा के अलावा अब किसी और महीने में नहीं करता और हज के लिए मक्के ही जाता है, किसी भी मसलक से ताल्लुक रखता हो। हज मक्के ही में होता है, कहीं और नहीं होता। यह और बात है कि हज के बाद ज़ियारत मदीना से लेकर ज़ियारत करबला तक तकमील हज का सामान बहुत है। अब तकमील हज जो मैंने कह दिया तो एक फकरे में इसकी वजाहत कर दूं। देखिए तमाम मसालिक में नमाज से पहले कुछ मुकद्दमात नमाज हैं ताकि दिल और दिमाग नमाज के लिए मुकम्मल तौर पर आमादा हो जाए और वाकयान हज़ हुजूरी नसीब हो, लुत्फ़ हुजूरी नसीब हो। जब हम तकबीर कहें अल्लाहु अकबर तो अपने आप को हज़रत हक़ सुबहानहु व तआला के सामने पाएं और अपने सामने हक़ को पाएं, वो कैफियत पैदा हो जाए जो रसूलुल्लाह ने फरमाया है कि तुम इस तरह नमाज पढ़ो कि जैसे तुम खुदा को देख रहे हो या खुदा तुम्हें देख रहा है। इस कैफियत को परवान चढ़ाने के लिए कुछ मुकद्दमात नमाज हैं, कुछ वाजिब, कुछ मुस्तहब और सुन्नत। वजू है, तहारत के और आदाब हैं, अजान है, अकामत है, तकबीरात इफ्तिताहिया हैं और कुछ आमाल वो हैं जो इस कैफियत को कुर्ब खुदा की कैफियत, नमाज में जो कुर्ब खुदा हासिल हुआ और जो मेराज नसीब हुई है ना, ये हदीस अस्सलातो मेराजुन लिकुल्ले तकी,
नमाज हर मुत्तकी की मेराज है। मशहूर इबारत यह है कि अस्सलातु मेराजुल मोमिन, नमाज मोमिन की मेराज है। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जो हदीस मरवी है वो इन लफ्ज़ों में है, अस्सलातु मेराजुन लिकुल्ले तकी। तो ये जो मेराज नसीब हुई, ये जो शरफ़ क़ुर्ब नसीब हुआ, इस शरफ़ को, इस हज़ को, इस कैफियत को बरकरार रखने के लिए नमाज पढ़ते ही फ़ौरन मुसल्ले से हट ना जाओ, थोड़ी देर मुसल्ले पे बैठो और ज़िक्र हक़ में मशगूल रहो। वो मुकद्दमात की तरह ये आमाल क्या हैं? तकमील नमाज के लिए, इसे कहते हैं ताक़ीबात। ये क्या है? ताक़ीबात। ये ताक़ीबात हैं। जिस तरह नमाज के लिए, नमाज में हासिल होने वाले क़ुर्ब को की कैफियत को पाने के लिए और फिर उसको बाकी रखने के लिए पहले मुकद्दमात हैं और बाद में ताक़ीबात, उसी तरह हज बैतुल्लाह के लिए मैं गुजारिश करता हूं कि इस हज के मुकद्दमात और ताक़ीबात हैं। हज के मुकद्दमात ये हैं कि मदीने जाओ, हज के ताक़ीबात ये हैं कि करबला जाओ। एक सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और बदन सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद। बहरहाल ये हज तो उसूल दीन में तौहीद से लेकर आखिरत तक और फुरूए दीन में नमाज से लेकर हज तक, जिहाद तक, अमर बिल मारूफ़ व नहीं अनिल मुनकर तक मतन दीन आज महफूज है तमाम मुसलमानों के दरमियान। यह मशीयत हक मुतअल्लिक़ हुई कि ख़त्म नबूवत मुस्तफ़ा पर हो जाए और मुस्तफ़ा अपने बाद वो इमामत और विलायत का इंस्टीट्यूशन मुतआरफ़ करा के जाएं जो मुहाफिज़े रिसालत मुस्तफ़ा, मुहाफिज़े मकाम ख़त्म नबूवत, मुहाफिज़े क़ुरान, मुहाफिज़े तंजील व तावील है। यह है राज, यह है राज। और यहाँ पर एक जुमला और अर्ज़ कर दूँ कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के औसाफ़ और फ़ज़ाइल में एक ख़ास चीज़ है और वह है मेराज। अभी नमाज के लिए भी मेराज का कलिमा ज़बान पर आ गया था तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सीरत में और आपकी हयात तय्यबा में, आपके फ़ज़ाइल और मनाक़िब में एक बहुत अज़ीम अम्र है जिसका नाम है मेराज। ख़ुद ये मेराज अपने वाक़ियाती अंदाज में गोया के इलामिया है ख़त्म नबूवत का। तफसीलात मेराज और जितनी रिवायतें मेराज से मुतालिक सही हुसनद रिवायतें हैं उन तमाम रिवायतों में डूबते चले जाएं तो आप यही महसूस करेंगे कि ये मकाम ख़त्म नबूवत का ऐलान हो रहा है। सिर्फ नबूवत नहीं है मुस्तफ़ा के पास, ख़त्म नबूवत है, हकीकत नबूवत मुनहसर है इनकी ज़ात गिरामी में। और वो नबूवत और वो इमामत और वो विलायत ज़ाते गिरामी मुहम्मद मुस्तफ़ा में मुनहसर है जिसमें हक सुभानहु व तआला ने इन्हें इक्तदार बख्शा है। वो इक्तदार कामिल के ज़मान व मकान पर इक्तदार है, स्पेस टाइम कंडीशंस पर इक्तदार है, आका की चुटकी में है ज़मान व मकान। और ये चुटकी बनाई जिसने है उसी को हम सजदा करते हैं। वो है अल्लाह, वो है अज़ीम, वो है कबीर, वो है अकबर। उसकी तौहीद बहुत बुलंद है। उसने जिस मुहम्मद को मुल्क व मलकूत पर इक्तदार विलायत बख्शा है तो मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चुटकियों में है ज़मान व मकान। हाँ ये ज़रूर है हम उनमें से हैं जो ये समझते हैं कि ये ज़मान व मकान पर इख्तदार अल्लाह ने बख्शा है, अल्लाह ने बख्शा है और मुस्तफ़ा को बख्शा है ऐसा कि नफ्स मुस्तफ़ा से जुदा नहीं हो सकता। ऐसा इख्तदार जो नफ्स मुस्तफ़ा से जुदा, इतना कमाल का है नफ्स मुस्तफ़ा कि इससे जुदा नहीं हो सकता।
تو بظاہر اگر اس دنیا میں خود شخص مصطفیٰ نہ ہو مگر نفس مصطفیٰ ہو، شخص مصطفیٰ نہ ہو نفس مصطفیٰ ہو، تب بھی وہ کمالات موجود رہیں گے، یعنی زمان و مکان پر اقتدار موجود رہے گا۔ یہ اور بات ہے کہ یہ اقتدار ظاہر بس اس وقت ہوگا جب مشیت پروردگار ہوگی، مشیت نہیں ہوگی تو اظہار نہیں ہوگا، مشیت ہوگی تو اظہار ہوگا۔ تمام معجزات اور واقعات کا مطالعہ آپ اس روشنی میں کریں، یہ شہ کلید ہے، یہ کلید مطلب ہے، کنجی ہے، کی ہے، کی تمام حقائق کو سمجھنے کے لیے۔ کیا بلند نفوس ہیں، کیا بلند نفوس ہیں، اور معراج اس بلندیوں پر جا کر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ماضی کا نظارہ تھوڑی کیا ہے، ماضی سے مستقبل تک، ازل سے ابد تک کا نظارہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس فراز وجود پر کیا ہے اس کا نام ہے معراج۔ جس نقطۂ فراز وجود پر سرکار رسالت مآب نے ازل تا ابد ملاحظہ فرمایا ہے، وہ ہے نقطۂ فراز وجود جس کا نام ہے معراج۔ اور اسی لیے پورے قرآن میں یہ آیت جو معراج سے متعلق ہے، اسراء سے متعلق ہے، کس قدر عظیم و شان آیت ہے۔ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریه من آیاتنا۔ اللہ اکبر، یعنی یہ وہ واقعہ ہے، دونوں چیزیں ہیں، ذرا غور فرمائیے گا، ذات گرامی مصطفیٰ، اللہ اکبر۔ میں آج اور اس موقع پر، یہ شاید یہ بھی مشیت ہے کہ سرکار رسالت میں آپ کے تعلق سے چند جملے عرض کر رہا ہوں، اس لیے کہ ان کے اہل بیت کے جن افراد کے فضائل اور مصائب گزارش کرنے ہیں یا کیے جا رہے ہیں اس وقت دنیا کے ہزاروں ممبروں پر، وہ سب کے سب اہل بیت مصطفیٰ ہیں۔ اگر مصطفیٰ سمجھ میں نہیں آئے تو اہل بیت مصطفیٰ سمجھ میں نہیں آئیں گے، اگر مصطفیٰ سمجھ میں نہیں آئے تو اہل بیت مصطفیٰ سمجھ میں نہیں آئیں گے۔ ذات گرامی مصطفیٰ بھی یہ ہے کہ ان کو بھیجنے پر بھی خدا نے ناز کیا ہے۔ سورہ جمعہ، ہر جمعے میں آپ حضرات تلاوت فرماتے ہیں، بلکہ سعادت مند ہیں وہ جو تلاوت کرتے ہیں۔ هو الذي بعث في الأميين رسولا، هو الذي، وہی ہے وہ خدا جس نے ایسا رسول بھیجا۔ یعنی رسول کو بھیجنے پر تعارف کس کا کرا رہا ہے؟ اپنی ذات کا۔ غور فرمائیں آپ، ذرا دیکھو، یہ مصطفیٰ وہ ہے کہ اسے کسی اور نے نہیں بھیجا ہے، اسی نے بھیجا ہے۔ جب یہ معراج پر گئے تو انداز کیا ہوا؟ سبحان الذی اسرا بعبده، کیا کہنا اس پروردگار کا جو اپنے بندے کو راتوں رات سفر معراج پر لے گیا۔ یہاں بھی معراج کے واقعے کا حوالہ دے کر ناز فرما رہا ہے خدا۔ غور فرما رہے ہیں آپ، کیا مقام ہے، کیا منزلت ہے، یہ اتنا عظیم واقعہ ہے کہ اسی لیے حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام، اللہم صلی علی محمد، نے ارشاد فرمایا ہے کہ واقعہ معراج کا انکار کفر ہے۔ معراج کا انکار کفر ہے، کفر۔ اب بس واقعہ معراج کا انکار کفر ہے، یہ خصوصیت سے معصوم نے فرما دیا، اس لیے کہ اس کا انکار بھی وہیں سے ہو رہا تھا، اسی مرکز سے جس مرکز سے اصل نبوت کا انکار ہو رہا تھا، اسی مرکز سے۔ حدیثیں اور روایتیں گڑھی جا رہی تھیں کہ یہ حضور سفر میں گئے نہیں تھے، خواب دیکھا تھا، یا بار بار یہ بات
कही जा रही है, कही जाती रही है कि ये सिर्फ रूहानी मेराज थी जिसमें मुबारक मेराज पर नहीं गया था। और ये फ़कीर पिछले 30-40 बरसों से ये जुमला कह रहा है, आज फिर दोहरा के आगे बढ़ूँगा कि जो लोग ये बहसें करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज जिस्मानी थी या रूहानी, उन्हें ये याद रखना चाहिए कि जिस्म रूह की जुदाई का नाम मौत है, मेराज नहीं। जिस्म और रूह की जुदाई का नाम मौत है, मेराज नहीं। तो आप किस चीज़ को डिस्कस करना चाहते हैं, मौत को या मेराज को? मैं 40 बरस पहले ये जुमला कहा था मैंने, और बस मैं शुक्र खुदा अदा करता हूँ कि ये जुमला फिर बाद में बाज़ उन लोगों ने दोहराना शुरू किया जो उम्र में मुझसे बहुत बड़े थे, और बाद में नस्ल आने वाली नस्लें ये सोचेंगी कि ये जुमला इनका था या उनका था। मैं इस बहस में नहीं पड़ता, मैं कहता हूँ जिसका भी जुमला हो कबूल बारगाह इलाही हो जाए। बहरहाल, तो जिस्म और रूह की जुदाई का नाम तो मौत है, मेराज नाम ही इसका है कि जहां तक रूह परवाज करे, अगर मुख्तजी हो कि जिस्म साथ साथ जाए तो फिर जिस्म को साथ साथ लेकर जाए, और जिस्म ही नहीं दोष पर रिदा हो तो वो भी जाए, और कदम में नालैन हो तो वो भी जाए। और ये रिदा भी कोई मामूली रिदा नहीं है, ये रिदा वो है जिस पर बार बार फातिमे जहरा ने पैवंद लगाए हैं। ये नालैन भी कोई मामूली नालैन नहीं है, ये वो नालैन है जिसे बार बार मुर्तजा ने दुरुस्त किया है। एक सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले में। तो ये वाकया मेराज जो है ये भी मकाम ख़त्म नबूवत का एक कुदरती और तकवीनी इलामिया और इशारिया है, और इक्तदार मुस्तफ़ा की दलील है। इक्तदार मुस्तफ़ा जो आताए रब है, बिलाशुबा आताए रब है, आताए हक है। गुफ्तगू इसी अंदाज से चलती रही तो वक्त काफ़ी सर्फ हो जाएगा, इसलिए दामन गुफ्तगू को समेटता हूँ और फिर उस नुक्ते तक लेकर आता हूँ कि मकाम ख़त्म नबूवत के असरार में से एक सिर ये भी है कि जिस तरह हुजूर अलैहिस्सलाम में बदरजा कमाल उसूल दीन को पहुँचाया, फुरू दीन को पहुँचाया, उसी तरह क़याम क़यामत तक आने वाले मसाइल को हल करने के लिए अगर मासूम का वजूद ज़ाहिर बज़ाहिर मौजूद न हो तो फिर मुसलमान क्या करें, इसके लिए सिर्फ़ अहकाम नहीं अता किए बल्कि अहकाम बनाने वाले उसूल भी अता किए। ये कमाल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। तो ये फ़काहत और ये इज्तिहाद और ये इल्म उसूल फ़िक्ह जो बाद में उसूल फ़िक्ह के उन्वान से परवान चढ़ा, ये भी अताए मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अताए अइम्मा अहले बैत मुस्तफ़ा है। ये कहीं और से नहीं आया, ये मांगे का उजाला नहीं है, ये मांगे का उजाला नहीं है। ये बड़ा फ़र्क है, पहले जो अम्बिया थे उन अम्बिया ने कवानीन अता किए थे, कवानीन का मजमुआ, और अब हजरत खत्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने एक बुलंद सलाम। एक और बुलंद सलावत पढ़ दे। हजरत ने कवानीन का एक मजमुआ भी दिया, और जहाँ कवानीन न हो वहाँ के लिए कानून बनाने के लिए भी एक मजमूए कवानीन अता किया। वाज़े हैं, तो हर एतबार से मकाम ख़त्म नबूवत
की तफसीर की जा सकती है, लेकिन इसकी ये तफसीर हरगिज दुरुस्त नहीं है कि ख़त्म नबूवत के मानी है कि अब इसके बाद इंसान को इलाही हिदायत की ज़रूरत नहीं है। नहीं, इलाही हिदायत की ज़रूरत तो क़याम क़यामत तक रहेगी, इलाही हिदायत की ज़रूरत तो रोज़े महशर भी रहेगी, इलाही हिदायत की ज़रूरत तो जब तक वजूद है तब तक इलाही हिदायत की ज़रूरत रहेगी, जब तक आलम हस्ती है तब तक हिदायत इलाहिया और हिदायत रब्बानिया और फैवान रब्बानिया की ज़रूरत बाकी रहेगी। लेकिन ख़त्म नबूवत के मानी है कि इन्होंने इस कमाल तक पहुँचा दिया है हिदायत को कि अब वो हिदायत इन्हीं की ज़ात और इन्हीं के मकाम से मुत्तसिल रहेगी, इन्हीं की ज़ात और इन्हीं के मकाम नबूवत से मुत्तसिल रहेगी। किसी और मकाम से नबूवत दरामद नहीं की जा सकती, नबूवत किसी और जिहत से, किसी और मुल्क से, किसी और सियासी निज़ाम से दरामद नहीं की जा सकती। बस यहाँ गुफ्तगू को रोक रहा हूँ। और आज बाज मुस्लिम ममालिक में बाज नाम निहाद बातिन से जाहिल और जाहिर में आलिम होने की नुमाइश करने वाले दानिश्वरों के सबब से, देखिए इस्तिलाहों का रट लेना और इबारतों का रट लेना किसी को आलिम थोड़ी बना देता है, टर्मिनोलॉजीज का रट लेना, इबारतों का रट लेना, डिफिनेशंस का रट लेना किसी को आलिम नहीं बनाता है। बाज हजरात तो जितना रट लेते हैं उतना उनके जहल में इजाफा हो जाता है, उनके वजूद में उतनी तारीकी बढ़ जाती है। तो बाज ऐसे ही अफराद हैं जिनकी वजह से मकाम ख़त्म नबूवत और हकीकत ख़त्म नबूवत के मुतालिक सवालात कायम हो रहे हैं। और जो लोग वफादारान मकाम ख़त्म नबूवत है उनसे गुजारिश कर रहा हूँ, हुसैन का तज़किरा ना छोड़ना, ऐसे लोगों का मुस्कित जवाब है हुसैन का जिक्र, इसलिए कि तारीख आलम पर मशीयत मुतालिक हुई हुसैन से, इसलिए कि जब तख्त शाम से नबूवत का इनकार हो रहा था उस वक्त हुसैन बुलंद हो गए। मेरे होते हुए नबूवत का कौन इनकार कर सकता है, मेरे होते हुए नबूवत का कौन इनकार कर सकता है। तमाम मुअर्रिखीन ने लिखा है, तमाम मुअर्रिखीन ने लिखा है कि बागी शाम नशे बातिल में मस्त, नफ्स परस्ती में मुबतला, मुहर्रमात इलाहिया को हलाल करने वाला और फ़राइज़ इलाहिया को पामाल करने वाला उस तख्त पर बैठ कर यह ऐलान कर रहा था और ये काफिराना अशआर दोहरा रहा था कि लअबत हाशिमु बिल्मुल्क फला मलकुन जा अवला वहयु नज़ल। ये तो बनी हाशिम ने एक खेल खेला था, एक ढोंग रचा था इक्तदार हासिल करने के लिए, अपनी हुकूमत कायम करने के लिए, वरना न कोई मलक नाजिल हुआ था न कोई वही नाजिल हुई थी। तो आप फरमाएं कि जो ये कहने वाला हो, जो भी ये कहने वाला हो, वो मुसलमान है या काफिर, मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, मैं ये पूछ रहा हूँ तमाम मुसलमानों से कि ये बताएं ये कहने वाला कि बनी हाशिम ने एक खेल खेला था, एक ढोंग रचा था इख्तदार हासिल करने के लिए, न कोई फरिश्ता नाजिल हुआ था न कोई वही आई थी, ये कहने वाला मुसलमान है या काफिर, अब नाम आप जाके तलाश कीजिए किताबों में कि कौन था ये कहने वाला। हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, बराए खुशनूदी सैयद अश्शहदा अब्दुल्लाह बाग़ आज़म रहमतुल्लाह।
मैंने आपसे सवाल पूछा है, मैंने नाम नहीं लिया। ये बताइए जो ये कहने वाला हो वो कौन है, मुसलमान या काफिर? अब कौन है कहने वाला, या आप तारीख में ढूंढ लीजिए, तबरी देख लीजिए, इब्ने कामिल इब्ने असीर पढ़ लीजिए, इब्ने खल्दून भी पढ़ लीजिए, जितनी तारीखें हैं छोटी बड़ी सब पढ़ लीजिए, मुसलमानों की लिखी हुई, गैर मुस्लिमों को लिखी हुई, सब पढ़ लीजिए तारीखें। शेर किसका था ये ताल्लुक नहीं है। ये शेर अगर आज इस वक्त मैं पढ़ूं इरादतन, वाकयान नबुवत मुस्तफ़ा का इनकार हो जाएगा या नहीं? अगर नकल कौल की बिना पर ना हो, इनकार होगा। इधर नबुवत का इनकार हुआ, इधर इस्लाम से निकले। तारीख के उस मोड़ पर हुसैन नमोदार हुए, और फिर तन्हा हुसैन ने कितनी मोहरें लगाई हैं मकाम खत्म नबुवत के दस्तावेज पर, छोटी बड़ी कितनी मोहरें हैं। कहीं अकबर के लहू से मोहरें, कहीं असगर के लहू से मोहरें, कहीं कासिम के लहू से मोहरें, कहीं औन मोहम्मद के लहू से मोहरें लगाई, कहीं अब्बास के खून की मोहर लगी हुई है। तुम खत्म नबुवत और नबुवत मुस्तफ़ा का इनकार करोगे? तुम मुस्तफ़ा और नबुवत मुस्तफ़ा का इनकार करोगे? तुम मकाम खत्म नबुवत का इनकार करोगे? खुदा की कसम, जब तक तारीख में वाकई करबला जिंदा है, कोई ना मुस्तफ़ा की नबुवत का इनकार कर सकता है, ना खत्म नबुवत का इनकार कर सकता है। किस एहतमाम से नबुवत की हिफाजत की है, किस एहतमाम से पैगाम इलाही की हिफाजत की है, किस एहतमाम से, हाँ हाँ किस एहतमाम, और किस एहतमाम से हुज्जतें कायम की हैं। हुसैन मजबूर का नाम नहीं है, हुसैन मजलूम है मजबूर नहीं, हुसैन मजलूम है मजबूर नहीं, हुसैन साबिर है मखूर नहीं। हुसैन का वजूद मुबारक और मुकद्दस बहुत बुलंद है। ये जो कुछ भी आपने देखा, पानी तलब कर रहे हैं, सदा इस्तगासा बुलंद कर रहे हैं, ये सब हुज्जतें तमाम कर रहे हैं, हुज्जतें तमाम कर रहे हैं। मैदान करबला में जो आवाज इस्तगासा बुलंद की थी, यकीन कीजिए अहले मारिफत के लिए आज भी वो आवाज़ फ़ज़ा में गूंज रही है। हल मिन नासिरिन यंसुरुना, हल मिन मुगीथिन युगीथुना, कोई है मेरा मददगार, हमारा मददगार जो हमारी मदद के लिए आए, कोई है हमारी फरियाद रसी करने वाला जो हमारी फरियाद रसी करे, कोई है जो हरम मुस्तफ़ा से दिफा करे। ये आवाज़ आज भी गूंज रही है। जो लोग हरम मुस्तफ़ा से दिफा करने वाले वही होंगे जो आज वजूद मुबारक व मुकद्दस महदी पर जान निसार करने वाले होंगे, जो आज ज़ुर्रियत मुस्तफ़ा से, ज़ुर्रियत जहरा से वजूद मुबारक व मुकद्दस महदी पर जान निसार करने के लिए तैयार होंगे, वो गोया वो होंगे जो हुसैन की सदाए इस्तगासा पर लब्बैक कह रहे होंगे। इसीलिए मुझे ये नारा बहुत पसंद है, जब आप कहते हैं लब्बैक या हुसैन, मुझे बहुत पसंद है, बहुत पसंद है, बहुत अजीज है मुझे ये नारा। लब्बैक या हुसैन का तर्जमा होता है लब्बैक, अल्लाहुम्मा लब्बैक, वो इसी का तर्जमा है, वो इसी का तर्जमा है। वो नज़रिए की मंजिल है, ये अमल की मंजिल है। वहाँ अलामती अंदाज में हैवान की कुर्बानी पेश की जाती है, यहाँ हकीकी तौर पर अपनी जान की कुर्बानी पेश की जाती। हुसैन सदा इस्तगासा बुलंद कर रहे हैं, हल मिन नासिरिन यंसुरुना, हल मिन मुगीथिन युगीथुना। इसकी एक तासीर ये जाहिर हुई कि खैमगाह में एक बच्चा था, शीरखार बच्चा, अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह, एक शीरखार बच्चा था जो गशी की कैफियत में पड़ा हुआ था झूले में, जिसके होंठ खुश्क हो चुके थे, आंखें बैठी हुई थी, चेहरा जर्द हो चुका था, माँ तो उसकी ज़िंदगी से मायूस हो चुकी थी।
झूले में गशी के आलम में पड़ा हुआ था। जैसे ही आका की आवाज बुलंद हुई, हल में नासर नियंसरोना, बच्चे ने आंखें खोली। और जब दूसरी आवाज बुलंद हुई, हल मुन मुगीथ नियोगीथ होना, बच्चे ने तड़प के खुद को झूले से गिरा दिया। जमीन जल रही थी, जल्दी से बा ने उठा लिया गोद में और खैमागाह से बीवियों के रोने की आवाज बुलंद हुई। हुसैन के कानों तक पहुंची तो हुसैन पलट के तशरीफ लाए दर खैमा पर। अभी मैं जिंदा हूं, गिरिए का क्या सबब है? बीबियों ने गुजारिश की, आका फरजंद रसूल, जैसे ही आपकी सदाए इस्तगासा बुलंद हुई वैसे ही इस तीन दिन से प्यासा बच्चा, ये शीरखार बच्चा, ये बेदार हो गया, होश में आ गया, ये बेचैन हो गया और इसने खुद को गहवारे से गिरा दिया जमीन पर। आका ने एक मरतबा हाथों को बढ़ाया, लाओ मेरे लाल को मेरे सुपुर्द कर दो। मैदान करबला में लेकर आए, दुश्मनों के सामने आखिरी हुज्जत तमाम कर रहे हैं। तुम्हारी नजर में अगर मैं गुनहगार हूं, कसूरवार हूं, तो ये बताओ, ये बताओ, दुनिया के किसी कानून में ये शीर खार बच्चे भी कहीं गुनहगार होते हैं? देखो ये प्यासा है। फिर अपने बच्चे की तरफ तवज्जो फरमाई, बेटा तुम हुज्जत खुदा के फर्जंद हो, अपनी प्यास का ऐलान खुद कर दो, इन पे हुज्जत तमाम कर दो। बच्चे ने नन्हा सा चेहरा फौज की तरफ मोड़ा, सूखी हुई जबान होठों पे फेराई और उधर फौज में इनकलाब बरपा हुआ, इधर इनकलाब के आसार रोनुमा हुए, उधर शकी ने उस अपने मशहूर तीरंदाज को हुक्म दिया, इक़्ता कलाम अल हुसैन, हुसैन की तकरीर मुनक़ता कर दे। ये बच्चे का जबान फिराना, बच्चे का जबान फिराना नहीं था, गोया खुतबा हुसैनी की तशरीह हो रही थी। ये खुतबा हुसैनी का तसलसल था, इक़्ता कलाम अल हुसैन। अगर ये इबारत तारीख में दुरुस्त है तो उसकी यही तफसीर हो सकती है। दूसरी इबारतें भी हैं मेरी नज़र में, हैं दूसरी ताबीरें भी हैं। बहरहाल तीर आया और तीर ने वो कयामत ढाई, वो कयामत ढाई से शोभा तीर। अब दामने वक्त में गुंजाइश नहीं है कि मैं तशरीह करूं। कल रोज़ आशूर है, कल सैयद शुहदा अलैहि सलाम के मसाइब में जिक्र करूंगा कि सह शोभा तीर के मानी क्या होते हैं। ये सह शोभा तीर आया और छ माहे शीर खार बच्चे के गले को छेदता हुआ आका हुसैन के बाजुओं में पैवस्त हो गया। और इधर इस बच्चे ने अपने दोनों हाथ, नन्हे नन्हे हाथ उठाए और बाबा के गले में गले का हार हो गया, गले से चंद कतरे लहू के टपके हुसैन ने हाथों में लिया, चुल्लू में लिया और कहते आसमान की तरफ फेंकना चाहा, मगर फिर आसमान से आवाज आई, हुसैन ये खून के कतरे आसमान की तरफ आए तो कयामत तक फिर बारिश नहीं होगी। अगर ये कतरे जमीन पर गए तो कयामत तक कुछ रोईदा नहीं होगा। ये खून नाहक बहुत अजीम खून है। आका क्या करते, न जमीन कबूल कर रही है न आसमान। वो खून लिया और बच्चे से खिताब करके अपने चेहरे पर मल लिया, मेरे लाल मैं इसी तरह खुदा के हुजूर में फरियाद लेकर पहुंचूंगा, इसी तरह मैं तुम्हारे नाना मोहम्मद मुस्तफा की खिदमत में पहुंचू। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़ान बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़ान बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिज़ान बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह। परवरदिगार हमें उलूम कुरान और मारिफ़ अहले बैत से आशना फरमा। परवरदिगार हमारे सीनों में चराग तौहीद हमेशा रोशन रहे। परवरदिगार हमारे हाथों में हमेशा दामान ख़त्म नबूवत रहे। परवरदिगार हम हमेशा सिरात मुस्तकीम विलायत पर गामजन रहें। माबूद परवरदिगार हमारे सरों पर उलमाए बरहक का साया बरकरार रहे। पालने वाले अपने वली आखिर को इज़्ने ज़ुहूर अता फरमा।
और उनके हाथों से अपनी रहमतों राफतों अदालत का परचम लहरा दे। मातम हुसैन।